नमस्ते नन्हे दोस्त। आज हम एक ऐसी दुनिया में चलेंगे जहाँ सब कुछ बहुत शांत है। आप आंखें धीरे से बंद करो, एक गहरी सांस लो और धीरे से छोड़ो। महसूस करो कि आपके पैर कितने हल्के हो गए हैं। चलो आज एक मजेदार कहानी सुनते हैं। एक जंगल में सोमू नाम का एक खरगोश रहता था। वह बहुत जिज्ञासु लेकिन हमेशा एक मोजा खो देता है। इसी जंगल में बल्लू भालू भी रहता है, जो जंगल का साइंटिस्ट है, जो असल में बस पुरानी चीजें जमा करता है। टिट्टू तोता जो सिर्फ उल्टा बोलता है, जैसे नमस्ते को तेमसन। एक दिन सोमू अपने घर में गोल गोल घूम रहा था। जमीन पर कपड़े बिखरे हुए हैं। सोमू परेशान होकर खुद से कहता है, नहीं, फिर से वही हुआ। माँ मुझे कच्चा चबा जाएगी। मेरा बायां मोजा फिर से गायब है। कल नीला था, आज पीला गायब है। तभी टीटू तोता खिड़की पर आकर बैठता है और बोलता है, ओ सोमू भाई, तेमसन। सोमू कहता है, टिट्टू यार, अभी तुम्हारी उल्टी भाषा समझने का मूड नहीं है। मेरा मोजा चोरी हो गया है। टीटू पंख फड़फड़ाते हुए कहता है, रचो रचो लुबू। सोमू सिर खुजलाते हुए सोचता है, रच्चो मतलब चोर और लुबू मतलब बल्लू। बल्लू भालू चोर है। दोनों बल्लू भालू के यहाँ जाते हैं। गुफा के बाहर एक बोर्ड लगा है, बल्लू की अतरंगी लैब, अंदर आना मना है, बाहर जाना मना नहीं। सोमू और टीटू दबे पांव अंदर जाते हैं। वहां ढेर सारा पुराना जूता, ढक्कन और रंग बिरंगे मोजे लटके हुए हैं। चीकू फुसफुसाते हुए कहता है, पकड़ा गया, ये देखो मेरा पीला मोजा। तभी एक धमाका होता है। धुएं के बीच से बल्लू भालू निकलता है। उसने आंखों पर बड़े बड़े चश्मे पहने हुए हैं। बल्लू कहता है, रुक जाओ, उसे मत छूना। वह मेरा सुपरसोनिक पसीना सोखने वाला फ्यूल टैंक है। सोमू कहता है, बल्लू भाई, ये मेरा मोजा है और आपने इतने सारे मोजे क्यों चुराए हैं? बल्लू भावुक होकर कहता है, सोमू, मैं चोर नहीं हूं, मैं तो दुनिया को बचाने की कोशिश कर रहा हूं। सोमू कहता है, मोजों से दुनिया बचाओगे कैसे? बल्लू कहता है, देखो, इस जंगल में उबासी वाले भूत आ गए हैं। उनकी नींद की गंध इतनी तेज है कि पूरा जंगल सो जाएगा। सिर्फ पुराने और गंदे मोजों की महक ही उन्हें दूर भगा सकती है। टिट्टू कहता है, हवा हवा मतलब वाह वाह। सोमू कहता है, तो आप कह रहे हैं कि मेरा मोजा एक हथियार है? बल्लू कहता है, बिल्कुल। कल रात मैंने धीरे से तुम्हारे घर की खिड़की से इसे निकाला था। इसकी खुशबू इतनी तेज है कि 3 भूत तो रास्ते में ही बेहोश हो गए। तभी अचानक गुफे के बाहर से एक जोर की उबासी सुनाई देती है। बल्लू घबरा जाता है। लो, वो आ गए। जल्दी करो सोमू, अपना दूसरा मोजा भी उतारो, हमें मोजा बम बनाना होगा। सोमू हिचकिचाते हुए कहता है, लेकिन बल्लू भाई, मैंने आज सुबह पैर धोए थे, शायद वो काम ना करे। टिट्टू चिल्लाते हुए, रद्द बुक मतलब बदबू बदबू। टिट्टू झट से एक पुराना सड़े हुए मोजे को अपने चोंच में पकड़ता है और गुफे के बाहर उड़ जाता है। बाहर से एक जोरदार आवाज आती है, छी, भागो यहाँ से, और जंगल में शांति छा जाती है। बल्लू सोमू की पीठ थपथपाते हुए कहता है, देखा सोमू, टिट्टू ने कर दिखाया। सोमू कहता है, ठीक है बल्लू भाई, आप दुनिया बचाइए, लेकिन अगली बार मोजा मांगने के लिए व्हाट्सएप कर देना, ऐसे चोरी मत करना। टीटू काय काय करते हुए चला जाता है। सब हंसने लगते हैं।